सारी जिन्दगी घूमली जन्नत की तलाश में तलाश तुरंत खत्म हो जाती अगर दो पल बैठ जाता तू अपने माबाप के पास में वजूद नहीं मेरा अकेले अपने आप का मैं कितना भी बड़ा बन जाऊं सुक्र गुजार हूं मैं अपने माबाप का अपने कदमों पर चलना भी सीखा जिन्होंने सहारे लिए आज वो बच्चे भी अपने माबाप से पूछते हैं आखिर किया ही क्या है तुमने हमारे लिए कोई फाइदा नहीं चारधाम पूजा पाठ और जाप से अगर तुम प्यार नहीं कर सकते अपने माबाप से विचित्र विडंबना है कि माबाप की जिन्दगी गुजड़ जाती है बेटे की लाइफ बनाने में और बेटा एस्टेटस लिखता है माई वाइफ इस माई लाइफ बुड़े माबाप की आँखे घर का वैभाव देखकर नहीं पडिवार की एकता देखकर खुसोती है चाहे लाख कर लो तुम पूजा और तिर्थ करो हजार मगर माबाप को ठुकराया तो सब कुछ है बेकार सब कुछ मिल जाता है दुनिया में मगर याद रखना कि बस माबाप नहीं मिलते हैं मुर्जा के जो गिर जाएं एक बार डाली से ये ऐसे फूल हैं जो दुबारा नहीं खिलते हैं माबाप के पास बैठने के दो फाइदे हैं पहला आप कभी बड़े नहीं होते हैं और दूसरा माबाप कभी बुढ़े नहीं होते हैं माबाप के हाथ पकर कर रखिये यकीन मानिये लोगों के पाउँ पकरने की जरूरत नहीं पड़ेगी करो दिल से सजदा तो इबादत बनेगी माबाप की सेवा अमानत बनेगी खुलेगा जब तुम्हारे गुनाहों का खाता तो माबाप की सेवा चमानत बनेगी चाहे जितना भी आजमालो दुनिया को माबाप के सिवा साड़ी दुनिया कोरी है चाहे जितना भी संगीत सुनलो सबसे सूरीली मा की लोरी है जिन्दिगी में उपर वाले से इतना जरूर मांग लेना कि मा के बिना कोई घर न हो और कोई मा बेघर न हो बंद किसमत के लिए कोई ताली नहीं होती सुखी उम्मीदों की कोई डाली नहीं होती जो जुक जाए माबाप के चर्णों में उसकी जोली कभी खाली नहीं होती चिरागे फिकर यकीनन बुझा के सोते हैं मगर नसीब की शाम जला के सोते हैं वो रोज ख्वाब में जन्नत देखते हैं जो अपने माबाप के पैर दबा के सोते हैं